गाइस, वेलकम टू माय चैनल। आज मैंने अगेन आई थिंक ये थर्ड या फोर्थ टाइम है कि मैं बाथ टब मंगा रही हूँ क्योंकि मुझे मेरे तरीके का बाथ टब अभी तक मिल नहीं पाया है। सो दिस इज़ द पैकेजिंग जो अमेज़ॉन की तरफ से आया है। आप ये देख सकते हैं। पैकेजिंग मुझे बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगी। पिछली बार जो पैकेजिंग आई थी वो कार्डबोर्ड के बॉक्स में थी। इस बार की पैकेजिंग बिल्कुल अच्छी नहीं है। सो लेट्स अनबॉक्स कि इस बार की कैसी आई है। ऑलरेडी देख सकते हो ओपन ही नहीं है। मुझे शायद कुछ करने की जरूरत नहीं पड़ रही है। ऑलरेडी ओपन ही है। आई डोंट नो व्हाई, लेकिन आजकल अमेज़ॉन कुछ खास अच्छे नहीं कर रहा। कुछ सेलर्स है जो कि अच्छे तरीके से पैकेजिंग कर देते हैं, अदरवाइज नहीं करते हैं। और तो लेट्स होप कि ये तो एटलीस्ट बात तक ठीक निकला, क्योंकि मैंने इस बार दोनों को साथ में ही मंगाया है। वैसे मैं हमेशा दोनों को अलग अलग मंगा दी थी। बात तक और जो स्लिंग है साथ में ही मंगा दी। सो दिस इज वेरी बैड पैकेजिंग। आई रियली डोंट लाइक इट। मुझे बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगी। दिस इज द स्लिंग दैट आई एम टॉकिंग अबाउट। बाबू आप इसलिए आ रहे हैं। मुझे पैकेजिंग अच्छी नहीं लगी, लेकिन इस बार मैं इतनी फ्रस्ट्रेटेड हूँ। और मेरे को वैसे तो ठीक है ये। पिछली बार क्या था ना, मेरे को फेक प्रोडक्ट रिसीव हुआ जिसमें ना स्टिकर था, बट दिस इज नॉट अ स्टिकर, दिस इज ओरिजिनल लोगो। और इसके सेक्शन कब भी पिछली बार के ढीले थे, इस बार के भी वैसे नहीं है। ढीले कह सकती हूँ मैं इनको। मार्च 2019 का है ये, और आई थिंक ये 499 का है। मुझे डिस्काउंट में मिला है। पिछले बार का प्रोडक्ट तो देखने में लग रहा था कि बहुत ही ज़्यादा पुराना है। आप ये देख सकते हैं, ये कुछ ऐसा है। इसमें स्टिकर्स लगे हुए हैं जो कि ये वाले स्टिकर जो कि ऑलरेडी निकलने को हो रहे हैं, जो कि ऑब्वियस निकल ही जाएंगे। और इस बार का ठीक ही प्रोडक्ट है, क्योंकि मैं बहुत फ्रस्ट्रेटेड हो चुकी हूँ और मुझे अपनी बेबी को लाने में बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही है, क्योंकि वो छोटी है और मुझसे वैसे अब बड़ी हो गई तो मुझे शायद अब थोड़ी ज़्यादा दिक्कत हो रही है। तो बस पहले का ठीक था। और मुझे एक ही कंसर्न है कि ये जो आ रहा है ये लोगो है। दिस इज स्टिकर नॉट अ लोगो। और ये है, लेट्स सी। आज तो पक्का ही यूज़ होगा ये, क्योंकि मैं और ओवरऑल प्रोडक्ट ठीक ही है, लेकिन इतना अच्छा नहीं है। मुझे इतनी अच्छी नहीं लगी। मैं ट्राई करके देखूंगी कि बेबी कैसे इसमें कंफर्टेबल है। वैसे स्टडी है। लेट्स सी किस तरीके का प्रोडक्ट, किस तरीके का आगे जाके वो हैंडल करती है। और जो इसकी सक्शन कप है वो भी ठीक ही है। So this is the mini review and unboxing of Love Lab bath seat and the sling. So thanks for watching.